हे गाइस, ये आप देख सकते हैं डबल डोर की फ्रिज है सैमसंग की इन्वर्टर मॉडल में। इसमें प्रॉब्लम ये हो रही है कि ये नीचे बिल्कुल भी कूलिंग नहीं कर रही है और ऊपर भैया बोल रहे हैं सही काम कर रही है। तो सबसे पहले आके हमने इसका बैक पैनल खोला है फ्रीजर का। इसमें ओवर आइस की प्रॉब्लम बहुत जल्दी हो जाती है। डबल डोर में यही खराबी है कि इसमें ओवर आइस हो जाती है। मौसम में जैसे ही चेंजिंग होगी ओवर आइस की प्रॉब्लम हो जाती है। तो आपको करना है कुछ नहीं है, ये बैक पैनल खोल के पीछे गर्म पानी करके 1 से 1.5 लीटर डालना है। आपकी फ्रिज बिल्कुल सही हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये पीछे एक पानी का कटोरा लगा होता है, इसको देख लेना है, इस पर पानी आना चाहिए, तभी आपकी लाइन क्लियर होगी। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी ऑल पे लगा लीजिएगा, ताकि आप अपनी छोटी मोटी प्रॉब्लमों को घर पे ही सॉल्व कर सकें।